अगले दिन जंगल में दौड़ का रास्ता तय किया गया। बंदर को जज बनाया गया और सब जानवर जमा हो गए। तैयार, शुरू। बंदर ने ऐलान करने के अंदाज में कहा। लोमड़ी बिजली की तरह दौड़ी और थोड़ी देर में सबसे आगे निकल गई। कुछवा आस्ता आस्ता धीरे धीरे चलता रहा। लोमड़ी ने पीछे मुड़कर देखा, कुछवा कहीं दूर था। अफ, ये तो सदियों में भी नहीं पहुंचेगा। क्यों न थोड़ा आराम कर लूं? लोमड़ी ने तहकीर आमीज अंदाज में कहा। लोमड़ी एक दरख्त के नीचे लेटकर सो गई। कुछवा मुसलसल चलता रहा, ना रका, ना सिस्ताया। कई घंटे बाद कुछवा लोमड़ी के पास पहुंचा। देखा, लोमड़ी सो रही थी। कुछवा कुछ न बोला, सिर्फ मुस्कुराया और आगे बढ़ गया। जब सूरज ढलने लगा, सब जानवरों ने देखा कि कुछवा फिनिश लाइन के करीब है और सब हैरान हो गए। इतने में लोमड़ी जागी, तेजी से दौड़ी, मगर